हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आशा है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं ब्रेड और आलू के नाश्ता बनाने जाएंगे हम। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने 2 आलू लिए हैं, इसको ग्रेट कर लेंगे हम। प्याज को भी ग्रेट कर लेंगे, गाजर को भी ग्रेट कर लेंगे और एक हरी मिर्ची ली है, बाकी रेड मिर्ची डालूंगी। मैं धनिया लिया है, इसको हम सब ग्रेट कर लेंगे या कट कर लेंगे और फिर उसके बाद आगे का प्रोसेस। देखिए फ्रेंड्स, मैंने गाजर को, प्याज को और हरी मिर्ची और धनिया को, गाजर उसको ग्रेट कर लिया है और इसको कद्दूकस कर दिया, धनिया को बारीक काट दिया और आलू को कस कर और इसको धो दिया अच्छे से। ये देखिए, इसका जो स्टार्च है वो निकल जाएगा बिल्कुल। ये इसको हम मिक्स कर लेंगे सबको। आप हम इसमें डालेंगे हाफ टेबल स्पून चिली फ्लेक्स डालेंगे हम इसमें। और इसमें हम पास्ता मसाला डालेंगे। पास्ता मसाला ऐड करा मैंने इसमें। हल्दी ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब हल्दी। नमक डालेंगे टेस्ट के अनुसार। ब्रेड क्रम्ब डाला है मैंने इसमें 2 चम्मच भर के। थोड़ा इससे करारा हो जाता है। और बेसन डालेंगे हम इसमें। बेसन डालेंगे हम 2 चम्मच मैंने बेसन ऐड किया। इसको अच्छी से हम मिला लेंगे। पानी डालेंगे जब ज़रूरत होगी तो। थोड़ा सा इसमें हम इसमें अजवाइन ऐड करेंगे आधा चम्मच के करीब। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। आप चाहे तो मंग ऑयल भी ऐड कर सकते हैं। अभी देखिए, हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पानी ज़रूरत होगी तो डालेंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे। जैसे पकोड़े बनाते हैं उस तरीके से इसको हम बना लेंगे।
ये देखिए इस तरीके से हमारा ये डो टाइप में हमारा ये तैयार हो जाएगा। हम कढ़ाई में घी करेंगे और इसको हम तल लेंगे। तो ये ऑयल हमारा गर्म हो गया। अब हम इसमें छोटे छोटे करके थोड़ा चपटा चपटा करके छोटा छोटा इसकी हम टिक्की टाइप में बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा हेल्दी नाश्ता भी है और बच्चों को बहुत पसंद भी आने वाला है। मेरा बेटा तो चट करके आता है बिल्कुल। इसको पलट पलट के अच्छे से सेक लेंगे धीमी आंच पे। हम निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल ब्राउन हो गया हमारे। ऐसे हम बाकी भी इसी तरीके से सब डाल देंगे छोटा छोटा, थोड़ा सा चपटा करके। और आप चाहें तो इसके कोफ्ते भी बना सकते हैं।
अब इसको परोसिए रेड सॉस के साथ, ग्रीन सॉस के साथ या चाय के साथ। आप इसको एंजॉय करिए। बहुत टेस्टी होते हैं, बहुत क्रिस्पी होते हैं और बच्चों को, बड़ों को, सबको पसंद आते हैं। बच्चे तो मांग मांग के खाएंगे और लंच बॉक्स भी पूरा खाली करके आएंगे। फटाफट से बन जाता है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता आपका। 10-15 मिनट में आपका ये तैयार हो जाता है। ये देखिए इस तरीके से। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। फिर मिलेंगे किसी नई डिश के साथ। तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।